What do you understand by the word genetics? Genetics means transmission of features, that is both similarities as well as dissimilarities from the parent generation to the offspring generation. Offspring शब्द का मतलब होता है the babies. So basically जितने भी characteristics parent to offspring जाते हैं उन सब को हम genetic transmission कहते हैं. Okay. In today's lecture we will be doing all these important terms. To understand genetics and much more in detail about it, you need to first know such basic characteristics about them and basic definitions. Let us start. Genetics was first coined by Gregor Johann Mendel. He is considered as the father of genetics. ये जो person था ना, he wanted to be a teacher and study in a very big university in California, but luck did not favor him. And he started staying in a monastery. A monastery के बाहर he had a very beautiful garden. So he had so much of urge of learning कि उसने वो garden से जितने भी plants थे उनको बहुत ध्यान से observe करना चालू किया. Observe करते हुए he noticed कि सब plants में कुछ अलग अलग characteristics है जो parental generation से offspring generation में जा रहे हैं. And this is how he picked up some best qualities of genetics and gave us this best topic. I myself like this topic very much and I hope you people would enjoy it. Let's start. The first important term that we will be learning today is heredity. Heredity शब्द हम बहुत बार सुनते हैं. It is a very common layman term, घर पे भी use हो जाता है. Heredity means transmission of characteristic from parents to generation. You must be thinking यही तो genetics था. Genetics is study of this transmission and heredity is the way in which it is carried out from the parent generation to the offspring generation. Heredity में characteristic parents to offspring जाते हैं, parents to offspring, but inheritance में inheritance का मतलब होता है वो characteristic जो parents से जब आए हैं ना वो बच्चे ने retain किए. सारे characteristics जो parents से offspring आते हैं वो retain नहीं होते, कुछ ही होते. For example, my father's hair color is brown and my mother's hair color is black. तो जरूरी नहीं है कि मेरा black brown का mixture वाला hair होगा. Ignore this is all L'Oreal. This is not something that you would see in normal condition. So either it is complete black or it is complete brown. So ये चीज़ क्यों होती है? Because दोनों character आएंगे parents से, but offspring एक ही retain करेगा. तो वो जो retain characteristic होता है, उसे कहते हैं inheritance. Okay. So next topic is variation. Variation का मतलब होता है variety. See, there are so much of varieties that we see in ourselves. If you must have noticed, घर में हम सबका skin color भी same नहीं होता है. सबका skin color, सबका shape, सबका different होता है. सबका nose का shape, सबका hair का pattern is different. Why? Because we show so much of variation in ourselves. अब ये variations का reason क्या है? Reason है जब mother से. By the way, this is the sign which we use in genetics for a female. And this is the sign which we use in genetics for a male person. Okay. So, mummy से समझो कुछ characteristics आए हैं और कुछ characteristics पापा से आए हैं. तो जो baby होगा, जो offspring होगा, उसमें जो characteristics दिखेंगे, वो characteristics दोनों का combination होगा. In the last lecture, when we studied about meiosis, we have discussed this that half of the haploid characteristic from female, another half from male. So, ये दोनों साथ में कंबाइन होते हैं और ऑफस्प्रिंग के कैरेक्टरिस्टिक बनते हैं. ये जब एकदम वैरायटी वाले कॉम्बिनेशन दिखता है ना, इसे कहते हैं वेरिएशन. नाउ यू मस्ट बी थिंकिंग कि ये वेरिएशन तो हम सब में है, तो व्हाई कांट वी नोटिस दैट इन स्ट्रे एनिमल्स. जैसे कि हम डॉग को देखते हैं, हमको सब डॉग सेम दिखते हैं. कैट को देखते हैं, सब डॉग सब कैट सेम दिखते हैं. क्यों? बिकॉज उनके जो वो कैरेक्टर्स है, जो एक्सप्रेसिव है, जो उभर के आते हैं, are not noticeable by us, but it is present. The characteristics which are present, which are carried from their parental generation to their offspring generation, are there, but they are not visible to us because हमको पता नहीं है कि उनका like cat में whiskers का pattern, dog में nose का pattern, ears का pattern कैसे है, वो हमें पता नहीं है. But उनमें भी ये differences है. It's a very common saying like baguettes or normally how we say like father like son. ये हम क्यों बोलते हैं? जब हम देख रहे हैं कि पापा के जैसा ही कुछ बेटे में दिखता है, वैसी ही कोई चीज अगर वो करता है. सिमिलरली वी रिजेंबल आवर पेरेंट्स बट वी आर नॉट आइडेंटिकल. वी आर नॉट आइडेंटिकल ड्यू टू वेरिएशंस.
अब ये वेरिएशंस में जो चीजें आ रही है पेरेंटल जनरेशन से ऑफस्प्रिंग जनरेशन में, उन चीजों को बोलते हैं कैरेक्टर्स. फॉर एग्जांपल, हेयर कलर इज अ कैरेक्टर. हेयर कलर इज अ कैरेक्टर विच इज ऑब्जर्व फ्रॉम पेरेंट जनरेशन टू ऑफस्प्रिंग जनरेशन. पेरेंट्स ऑफस्प्रिंग में जाता है हेयर कलर. अब हेयर कलर का समझो दो ऑप्शन है, ब्लैक फ्रॉम द फादर साइड, ब्राउन फ्रॉम द मदर साइड. आई हैव टोल्ड यू दोनों के दोनों नहीं जाएंगे, और अगर जाएंगे तो भी दिखेगा सिर्फ एक ही ऑफस्प्रिंग में. दिस इज समथिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड. ये जो ब्लैक और ब्राउन वेराइटी है, ये है ट्रेट्स. दीज आर कॉल्ड एज ट्रेट्स. और ये ट्रेट्स जिसको रिजेंबल करते हैं, दैट इज द हेयर कलर, उसे कहते हैं कैरेक्टर. कैरेक्टर यहाँ पे हेयर कलर है, उसके दो ट्रेट्स है, दोज आर ऑल्टरनेटिव फीचर्स, या तो ब्लैक हो सकता है या ब्राउन हो सकता है, जो पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग में जाएगा. सिमिलरली जैसे आई गिव यू दिस एग्जांपल, आई कैन आल्सो गिव यू वन मोर एग्जांपल, लाइक नोज का शेप. सम पीपल हैव दिस ब्लंट नोज, सम पीपल हैव दिस शार्प नोज. सो ईदर इट इज ब्लंट और इट इज शार्प, इट कैन नॉट बी बोथ. सिमिलरली शेप ऑफ द नोज इज कैरेक्टर, and being blunt or being sharp are traits. So I hope now you have also understood characters and traits. Okay, ये जो traits है, ये दिखते हैं because of a very small fundamental unit. Genetics का small fundamental unit क्या है? Small fundamental unit is genes. A small flashback, last lecture we have anyway discussed this, कि हमारा जो DNA होता है, डीएनए के एक सेगमेंट को हम कहते हैं जीन. एंड जीन इज द बेसिक फंडामेंटल यूनिट ऑफ हेरिडिटी. सो अभी इतना पूरा जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं तो जीन्स का इंपॉर्टेंस यू कैन अंडरस्टैंड. ओके, सो ये जो जीन्स होते हैं, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि नोज का शेप ब्लंट होगा या शार्प होगा. इट इज ऑल बिकॉज ऑफ द एक्सप्रेशन दैट जीन्स आर गोइंग टू शो. नाउ दीज जीन्स हैव alternative forms on them. Alternative forms का मतलब क्या होता है? I'll explain. Imagine these are two chromosomes. Now two chromosomes. This is from mother. This is from father. मम्मी के साइड से, ये बाप के साइड से. ये दोनों क्रोमोसोम पे, क्रोमोसोम इज इन डीएनए और डीएनए में जीन है, आई होप दैट इज क्लियर. तो ये दोनों क्रोमोसोम्स पे यहां पे अलील्स प्रेजेंट है. अब ये अलील्स अल्टरनेटेड, अल्टरनेट का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जांपल 24 आवर साइकिल में ईदर इट इज डे और इट इज नाइट, अल्टरनेट होता है, दोनों साथ में नहीं हो सकते. बस यही चीज है यहां पर भी. क्रोमोसोम में ईदर इट इज ब्लैक कलर्ड है और ब्राउन. मम्मी के साइड से ब्लैक कलर का अलील है, पापा के साइड से ब्राउन कलर का अलील है. तो जो जायगोट के बाद बेबी के क्रोमोसोम्स होंगे, उसमें वेरिएशन के बाद पता चलेगा कि ब्लैक कलर के अलील्स आए हैं या ब्राउन आए हैं, या शायद दोनों आए हैं बट एक्सप्रेस एक ही हो रहा है. सो आई होप व्हाट इज अलील यू हैव अंडरस्टूड. अलील का नॉर्मल डेफिनेशन इज position, like position of a characteristic on a gene on the same loci or locus or loci, however you call it, same loci पे जो position होता है उसे कहते हैं alleles. मतलब ये वाले chromosome पे जहाँ पे hair का gene है, hair color का gene है, ये वाले chromosome पे वहीं पे hair color का gene होगा. To understand this, I want you to explain this thing. हमारे body में ना हर एक सेल में ऐसे अलील्स होते हैं. फॉर एग्जाम्पल आई टेल यू, मेरा नेल है, तो मेरे नेल में भी मेरे हेयर कलर का जीन है, बट नेल में हेयर कलर दिखेगा? नॉट पॉसिबल. क्यों? बिकॉज वो जीन को पता है उसको कहाँ स्विच ऑन होना है और कहाँ स्विच ऑफ होना है उस जीन को. फॉर एग्जाम्पल दांत दुख रहा है, अगर पेट का दवा लिया तो दांत ठीक हो जाएगा? नहीं होगा. क्यों नहीं होगा? बिकॉज दवाई को पता है उसको पेट में जाके काम करने का, दांत में काम नहीं करने का. सिमिलरली ये जो अलील्स होते हैं, ये सारे सेल्स में है, बट वो वहीं जाके स्विच ऑन होते हैं जहां उनका टारगेट होता है.
टारगेट के बिना ये स्विच ऑन नहीं होते हैं. सो आई होप ऑल ये कॉन्सेप्ट इज क्लियर टू यू. बिफोर मूविंग फर्दर विद अदर डेफिनेशंस, आई ऑल्सो वॉन्ट यू टू एक्सप्लेन सर्टन डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रोमोजोम एंड देयर कैटेगरीज. There are two types of chromosomes. Homologous chromosome, heterologous chromosome. Homo word का मतलब होता है same. Homologous chromosome का मतलब होता है same. Now these are the chromosomes which are exactly same in shape and size. हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट. तो ये वो क्रोमोसोम है विच आर डिफरेंट इन शेप एंड साइज. फॉर एग्जाम्पल ये जो क्रोमोसोम बना रही हूं मैं, ये ऑलमोस्ट सेम इन शेप एंड साइज. सो दिस इज अ पेयर ऑफ हेट्रोलोगस क्रोमोसोम, होमोलोगस, आई एम सॉरी, दिस इज अ पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम. एंड यहां पे आई मेक पे दिस इज अ पेयर विच लुक्स डिफरेंट. दोनों के दोनों एक दूसरे से अलग है. दैट इज द रीजन इट इज कॉल्ड एज हेट्रोलोगस क्रोमोसोम. होमोलोगस सेम शेप एंड साइज, हेट्रोलोगस डिफरेंट शेप एंड साइज. नाउ वी नो हाउ मेनी क्रोमोसोम्स डू ह्यूमंस हैव. ह्यूमंस हैव 46 chromosomes, that is 23 pairs. ये 23 pairs में से जो 22 pairs होते हैं वो है homologous chromosomes. And the last pair, that is 23rd pair, is the heterologous chromosome. So basically 1 to 22 homologous, मतलब सारे के सारे same shape and size, और जो last जोड़ी है हमारे chromosomes की, that is heterologous. But it may not be heterologous. ये homologous भी हो सकता है. क्यों हो सकता है? I'll explain you further. By the time you need to understand homologous. फर्स्ट 22 पेयर, हेट्रोलोगस लास्ट पेयर. ये दो टाइप के क्रोमोसोम है बेस्ड ऑन देयर शेप एंड साइज. नाउ क्रोमोसोम्स आर आल्सो कैटेगराइज्ड बेस्ड ऑन देयर फीचर. बेसिकली लेट्स सी, क्रोमोसोम्स कैटेगराइज बेस्ड ऑन देयर फीचर्स. लेट्स, द फर्स्ट वन इज ऑटोसोम्स एंड द सेकेंड वन इज सेक्स क्रोमोसोम्स. ऑटोसोम्स का मतलब होता है वो जो हमारे बॉडी कैरेक्टरिस्टिक या बॉडी फीचर्स दिखाते हैं. फॉर एग्जाम्पल हेयर कलर, हेयर कलर इज अ फीचर. सो हमारे हेयर कलर का जिम्मेदारी ऑटोसोम्स का होता है. ह्यूमन बॉडी में आउट ऑफ 46 क्रोमोसोम्स, कौन से क्रोमोसोम्स ऑटोसोम्स होते हैं? फर्स्ट पेयर टू 22nd पेयर ऑटोसोम्स होते हैं. That is first 22 pairs or 44 chromosomes are autosomes. The last pair, that is the 23rd pair, is considered as sex chromosome. Why? Because it is this chromosome which basically explains the gender of the person.
ये जो लास्ट जोड़ी होती है हमारे क्रोमोसोम्स में, इसमें क्या कौन सा क्रोमोसोम है वो निर्भर करता है दैट व्हाट वुड बी द जेंडर ऑफ द पर्सन. लेट्स अंडरस्टैंड, देयर आर टू टाइप्स ऑफ सेक्स क्रोमोसोम्स, एक्स एंड वाई. एक्स बेसिकली व्हेन एक्स एंड वाई टुगेदर वुड गिव अ मेल पर्सन, एंड इफ इट इज एक्स एंड एक्स टुगेदर इट इज अ डॉटर. So there are two types of sex chromosomes, that is X and Y. अगर X और X साथ में होता है तो it is a daughter. अगर X और Y साथ में होता है तो it is a son. So first two 22 pairs autosomes मतलब हमारे characters decide करेंगे और जो last pair होगा वो decide करेगा कि उस child का उस offspring का gender क्या होगा. So basically this is categorization of chromosomes based on their features and how are they functioning. Moving ahead. Now when you are very well aware of two categories, that is autosomes and sex chromosomes, let us understand sex determination in humans. Sex determination in humans is basically dependent completely on males. How? I'll explain you. Okay. Before moving further, I want you to tell you humans ka biological name kya hai. Ninth standard biology. We've already done this. Just a recap. Homo sapiens. Hum sab ke sab kaun hai? Hum sab ke sab homo sapiens hai. Aur a homo sapiens हम सब में कौन से नंबर व्हाट नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट 46. वी ऑल हैव इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, बट क्रोमोसोम्स का नंबर सेम होना मतलब ये नहीं होता कि कैरेक्टरिस्टिक सेम होगी. बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनका क्रोमोसोम नंबर हमारे आसपास है, जैसे कि पटैटो. पटैटो इज 48 क्रोमोसोम्स, बट डू वी लुक लाइक रिजेंबल पटैटोस? नो. सो बेसिकली पटैटो के 48 क्रोमोसोम कुछ अलग फीचर दिखाते हैं और हमारे 46 क्रोमोसोम्स कुछ अलग फीचर दिखाते हैं. गोइंग बैक टू सेक्स डिटरमिनेशन, नाउ हाउ वुड द जायगोट डिसाइड दैट वेदर द चाइल्ड इज गोइंग टू बी अ मेल चाइल्ड और अ फीमेल चाइल्ड? लेट्स सी व्हेन आफ्टर द मियोसिस, व्हेन द स्पर्म्स एंड ओवा आर ऑलरेडी फॉर्म्ड व्हिच आर हैप्लॉइड एंड हैप्लॉइड and they are going to fuse together to form a diploid, what exactly happens? For example, samjho, papa ke side se jo sperms hai, usme do options hai, like X and Y. Mummy ke side se jo ova hai, usme do option hai, X and X. Why? Because jo males hote hai, unka chromosome set 23rd chromosome hota hai, XY. और जो फीमेल्स होती है उनका 23rd क्रोमोसोम होता है XX. मतलब फीमेल होने के लिए दो X की जरूरत है, मेल होने के लिए एक Y की जरूरत है. सो बेसिकली नाउ व्हेन द स्पर्म्स आर मूव्ड अहेड, सो स्पर्म्स जब जाएंगे ना तो इट कुड बी ईदर X और Y, दोनों में से कुछ भी हो सकता है. अब ये कौन डिसाइड करेगा? ये कोई डिसाइड नहीं करता है. This basically is not decided by anyone biologically. It is just something, a biological concept which is out of the control of human mind. So either it is X or it is Y. तो अगर हम ये सोचते हैं कि अगर X आगे गया है sperm के side से, female के side से, what do you think क्या आगे जाएगा? It doesn't matter. ये X जाए या ये X जाए, जाना तो X ही है. कौन सा X जा रहा है? It doesn't matter. Okay. Now let us see. समझो ये वाला X sperm का X आगे गया और female का कोई भी X ले लेंगे, तो ये जो couple है उनको होगी daughter. और समझो ova में से ये वाला X आया और father में से Y आया, तो set बनेगा XY offspring का, तो उनको होगा son. So the childhood be daughter or son is completely dependent
on the male person. Why? Because maleness determine करने के लिए जो factor है that is Y is only present in the males. So you might have a give reason that how are males responsible for the sex determination in humans? It is because of this reason that it is upon sperms कि वो X sperm है या Y sperm है. And which sperm first reaches to the egg and fertilizes it. I hope sex determination concept is completely clear. We move ahead. Okay. Now moving ahead, I want you to understand some more definitions. Like we have already covered these alleles, characteristics, variations. इससे भी ज़्यादा detailed concepts है genetics में. Genetics is a very vast study. जितना पढ़ेंगे उतना कम है. आगे समझते हैं. The next concept here is dominant and recessive. Dominant. Dominant का मतलब क्या होता है? Dominant का मतलब होता है overpowering, overruling. जिसकी चलती है. फॉर एग्जाम्पल दो भाई बहन है, उनमें से एक की चलेगी तो वो जिसकी चलती है ना दैट इज अ डोमिनेंट वन, जिसकी नहीं चलती ना दैट इज अ रिसेसिव वन. डोमिनेंट हमेशा रिसेसिव को मास्क कर देता है. मास्क करने का मतलब होता है उसको छुपा देता है ताकि कौन दिखे, सिर्फ डोमिनेंट ही दिखे. आई गिव एन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल आई टेल यू हेयर कलर में From male side it is black colored hair. From female side it is brown colored hair. Now we have two chances as discussed earlier that either the offspring could be with black hairs or brown hairs. Now who is going to decide this? I just said that a characteristic dominant hota hai. Hair color mein na black wo characteristic. Black is extremely dominant in the case of hair color. That is the reason majority of us have black colored hairs. Why? Because अगर ये खुद जाएगा ना तो ये खुद की चलाएगा, ये दूसरे को दिखने ही नहीं देगा. There are rare chances जब blue color, green color, honey color की eyes दिखती है. क्यों? इसका मतलब ये है कि उनमें कोई ना कोई dominant characteristic missing है. We move ahead. Now black color hair, अगर ब्लैक कलर्ड हेयर का अलील आगे जाएगा तो ब्लैक ही दिखेगा ऑफस्प्रिंग में, एज आई हैव टोल्ड यू अर्लियर. बट ये ब्लैक कौन से टाइप का ब्लैक है वो समझना है. फॉर डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ना वी ऑलवेज यूज कैपिटल लेटर्स टू डिनोट. फॉर एग्जाम्पल ब्लैक के लिए कैपिटल बी, कैपिटल बी. व्हाई हैव आई यूज्ड टू कैपिटल बीज? एक तो समझ में आता है, दो क्यों यूज किए? बिकॉज दो क्रोमोसोम की जोड़ी बन रही है ना, एक पापा के साइड से एक मम्मी के साइड से, इसलिए दो. फीमेल्स में ब्राउन है तो ब्राउन वुड बी स्मॉल बी स्मॉल बी. वन थिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड, जब भी हम डोमिनेंट और रिसेसिव कैरेक्टरिस्टिक यूज करते हैं, हमने डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक में जो अल्फाबेट लिया है वही कैरेक्टरिस्टिक का जो ऑल्टरनेट फॉर्म है उसमें वही अल्फाबेट यूज करेंगे. जरूरी नहीं है कि उसका रिसेसिव जो रहेगा उसका अल्फाबेट यूज करना है. फॉर एग्जाम्पल यहाँ तो एनीवे दोनों का ब्राउन और ब्लैक का कैपिटल फर्स्ट लेटर इज बी. व्हाट इफ अगर ऐसा नहीं होता, व्हाट इफ ये ब्लैक एंड व्हाइट होता, तो व्हाइट का डब्ल्यू यूज नहीं करते हम फिर भी स्मॉल बी ही यूज करते. व्हाई? बिकॉज डोमिनेंट में हमने क्या कैरेक्टर लिया है, कैपिटल बी. मूविंग अहेड, कैपिटल बी फ्रॉम फादर्स साइड and small b from mother's side. This is from father's side, this is from mother's side. Now ये dominant है capital B और ये recessive है small b. तो एक capital B आ गया और एक small b आ गया इसमें. अब ये तो अलग ही कॉम्बिनेशन बन गया. ये कॉम्बिनेशन में हेयर कलर क्या दिखने वाला, एक ब्लैक एक ब्राउन? नहीं, इट वुड बी ब्लैक. क्यों? बिकॉज ये कैपिटल बी है ना, आई हैव टोल्ड यू अगर एक भी डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक है वो खुद की चलाएगा, वो रिसेसिव की चलने ही नहीं देगा.
यहाँ पे कैपिटल बी है ना, तो ये स्मॉल बी की चलने नहीं देगा, वो इसको स्मॉल बी को सप्रेस कर देगा। इसीलिए तो बेचारे को रिसेसिव बोलते हैं, बिकॉज वो सप्रेस हो जाता है। तो यू मस्ट बी थिंकिंग एट द फर्स्ट केस ब्राउन दिख ही क्यों रहा था, बिकॉज यहाँ पे दो छोटे बी थे। जब दो स्मॉल लेटर्स होते हैं तब वो दिखेगा, अगर एक स्मॉल लेटर एक कैपिटल लेटर होगा तो जो कैपिटल लेटर का कैरेक्टरिस्टिक है वही दिखेगा। नाउ दिस वॉज अ केस जिसमें वी गॉट ब्लैक कलर हेड एंड यू नो नाउ कैपिटल बी डोमिनेंट, स्मॉल बी रिसेसिव। तो ये क्या है, ये डोमिनेंट के रिसेसिव है, ये डोमिनेंट है बिकॉज ये ब्लैक दिखा रहा है। बट किस टाइप का डोमिनेंट है, किस टाइप का रिसेसिव है, वो समझने के लिए वी नीड टू अंडरस्टैंड द जेनेटिक कंस्टिट्यूएंट्स। जेनेटिक कंस्टिट्यूएंट्स का मतलब क्या होता है, जेनेटिक कंस्टिट्यूएंट्स दो टाइप के होते हैं, फिनोटाइप एंड जीनोटाइप। फिनोटाइप का मतलब होता है फिजिकल अपीयरेंस, जीनोटाइप का मतलब होता है जेनेटिक कंस्टिट्यूएंट्स। फिनोटाइप फिजिकल अपीयरेंस, जो दिखाई देता है। फॉर एग्जाम्पल मैं किसी को देखकर बता सकती हूँ इसका हेयर कलर इज ब्लैक, बट मैं ये नहीं बता सकती कि वो हेयर कलर ब्लैक कौन सा वाला ब्लैक है, कैपिटल बी वाला ब्लैक है या कैपिटल बी स्मॉल बी वाला ब्लैक है। दोनों ही ब्लैक है ना, तो कौन सा वाला ब्लैक होगा? किसी को देखने से समझ में आएगा कि उसके जीन्स में कैपिटल बी वाला बी है, कैपिटल बी वाला जीनोटाइप है या कैपिटल बी स्मॉल बी है, नहीं समझ में आएगा। उसके लिए उसका जेनेटिक्स समझना पड़ेगा, वो जो जेनेटिक्स में घुसेंगे ना हम, दैट इज बेसिकली द जीनोटाइप, दैट इज द जेनेटिक कंस्टिट्यूएंट्स। ओके, फॉर एग्जांपल ब्लैक कलर दिखना इज फिनोटाइप, बट ब्लैक कैपिटल बी है कैपिटल बी या कैपिटल बी स्मॉल बी है ये जानना इज जीनोटाइप। I hope you have understood the definitions of phenotype and genotype. Phenotype is physical appearance and genotype is वो appearance के पीछे का genetic composition क्या है, genes कौन सी है उसके अंदर। Phenotype, genotype और detail में समझेंगे हम। We'll take the same example of hair color because I guess you people are up till now comfortable with this example. Hair color black, capital B brown, capital small b, and inka offspring capital B small b. Okay. Now we take the same example and I explain you two more terms. Homozygous and heterozygous. These are two important terms that you need to understand. Homo, अभी समझाया था मैंने, homo का मतलब होता है same. Zygous, zygote formation के समय क्या हुआ? Zygote क्या था? Zygote was जब sperm and ova fuse करते हैं तो जो बनता है उसे हम zygote कहते हैं। Okay, so homozygous and heterozygous जब दोनों allele same होते हैं तब उसे कहते हैं homozygous। जब दोनों allele same होते हैं तब उसे कहते हैं homozygous। जब दोनों allele different होते हैं we call it as heterozygous. So this is homozygous, this is heterozygous. What will you call this small b small b? We will also call this as homozygous. Same है ना, हमको same होने से मतलब है, दोनों allele जो मम्मी और पापा के क्रोमोसोम से आए हैं वो same है, तो we call it as homozygous. ये है homozygous dominant. डोमिनेंट है ना, ये कैपिटल लेटर,
ये है होमोजाइगस रिसेसिव और ये है हेटरोजाइगस डोमिनेंट. दिस इज हेटरोजाइगस डोमिनेंट. नाउ वन थिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड हियर इज हेटरोजाइगस डोमिनेंट ही हो सकता है, रिसेसिव का चांस ही नहीं है. रिसेसिव कैसे होगा? अगर एक भी हेटरोजाइगस कब होता है? जब दो लेटर अलग अलग होते हैं. अगर एक भी कैपिटल लेटर है तो बात ही खत्म. डोमिनेंट उसको मास्क कर देगा एंड इफ इट इज गोइंग टू मास्क इट, इट इज नॉट गोइंग टू बी विजिबल. सो देयर इज नथिंग लाइक हेटरोजाइगस रिसेसिव, इट इज ओनली हेटरोजाइगस डोमिनेंट, दैट इज कैपिटल बी स्मॉल बी. एंड व्हाट इज दिस? दिस इज जीनोटाइप. एंड ये दिखता कैसा है देखने वाले को? ब्लैक कलर है तो दैट इज फिनोटाइप. आई होप दिस इज अंडरस्टूड. होमोजाइगस हेटरोजाइगस दीज आर ऑल इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स. जब हम मेंडल की रिसर्च और डिटेल में पढ़ेंगे इन द सेकेंड पार्ट ऑफ द चैप्टर, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है. ऑल द टर्म्स दैट वी हैव डिस्कस्ड टुडे आर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट बिकॉज हमारा पूरा जेनेटिक्स इसके ऊपर है. आई होप फिनोटाइप, जीनोटाइप, डोमिनेंट, रिसेसिव, होमोजाइगस डोमिनेंट, होमोजाइगस रिसेसिव, ये सब कॉन्सेप्ट्स क्लियर है.